आज हम जरा स्पाइसी बात करेंगे। समझ तो गए होंगे आप। जी बिल्कुल, अगर कराची में इमरजेंसी ही नाफिज करनी थी तो इतना ड्रामा क्यों? वाह, 900 चूहे खा के शाही सरकार ने फौज के हवाले कर दिया। I personally think Imran Khan should take serious notice on the wrongdoers and implement strict action towards them.